एक भूखी बिल्ली गोभी को लेकर उसे वह छोटे छोटे टुकड़ों में कटती है। फिर वह गाजर को लेकर उसे भी छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेती है। फिर वह कढ़ाई में तेल डालती है। तेल डालने के बाद फिर वह उसमें गाजर को डालती है। उसके बाद वह गाजर को पकाने लगती है। गाजर के बाद फिर वह उसमें गोभी को डाल लेती है। डालने के बाद फिर वह दोनों को अच्छे से पकाने लगती है। फिर उसमें सिरका डालने के बाद फिर वह उसमें पानी डाल देती है। फिर पकाने के लिए रख देती है। पकाने के बाद फिर वह उसे खा जाती है। इस बिल्ली के लिए एक लाइक और एक सब्सक्राइब।